सर्दी में किसी को खांसी जुकाम ना हो ऐसा तो हो नहीं सकता, तो हमें काढ़े की ज़रूरत तो ज़रूर पड़ती है दिसंबर और जनवरी के महीने में। तो इसके लिए मैंने एक काढ़ा बनाया है जो मेरी माँ की रेसिपी है। सर्दी खांसी के लिए ये बहुत ही लाभदायक है। इससे दिन में 2 बार पीने से बहुत आराम मिलता है, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। और ये हमारा काढ़ा बनकर रेडी है। इसको हम लेमन टी भी कह सकते हैं क्योंकि इसमें नींबू भी डाला है मैंने। ये बहुत ही टेस्टी भी होता है, खट्टा मीठा।